Good morning, everyone. Today we are talking about our new topic, and that is principles of selection or essential elements of a best selection. That is chapter 6 again, and the topic number is 6.17. So what do you think, that what should be the essential elements for the selection in a company? See, the selection of employees is a policy matter. The selection of employees is a policy matter. In this relation, every enterprise has its own independent policy. This policy depends on size, nature, qualification and level of company, and the selection process is ensured on the basis. In a large scale enterprises, the following process are adopted while selecting the employees. देखिए, जो selection होता है वो एक policy matter के अंतर्गत आता है, ठीक है? और selection जो रहता है वो काफ़ी complicated भी रहता है, और साथ ही साथ देखा जाए तो एक essential process भी है, ठीक है? हर कंपनी में या हर enterprise में जो selection होता है वो एक policy matter type होता है, ठीक है? वो depend करता है कि company की policy क्या है. Policy depend करती है company की size पे, nature पे, क्वालिफिकेशन पे और कंपनी के लेवल पे, ठीक है? कि कंपनी का साइज़ कितना बड़ा है, कंपनी कितनी बड़ी है. देखिए, अगर कंपनी छोटी होगी तो जो सिलेक्शन होंगे उसमें ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस नहीं होंगे और वो ज़्यादा प्रोसेस नहीं रखेंगे सिलेक्शन में. जैसे कि आप देखते होंगे कि सिलेक्ट करने के लिए वो एम्प्लॉयज़ को पहले जनरल फॉर्म वगैरह फिल करवाते हैं, उसके बाद एग्जामिनेशंस लेते हैं और अलग अलग तरह के टेस्ट होते हैं, जैसे फिजिकल टेस्ट होता है, मेंटल टेस्ट होता है, ठीक है, साइकोलॉजिकल टेस्ट होता है. व्यक्ति को जांचा जाता है अलग अलग एग्जाम से, अलग अलग श्रेणियों में रख के अलग अलग व्यक्ति को परखा जाता है, ठीक है? उसके बाद जो बेस्ट कैंडिडेट्स होते हैं, साथ ही साथ जो डिजर्विंग कैंडिडेट्स होते हैं, उन्हें ही सिलेक्ट कर लिया जाता है, ठीक है? फिर मैं आपको ये भी बताना चाहूँगी कि आज जो हम पढ़ रहे हैं जैसे प्रिंसिपल्स ऑफ सिलेक्शन, तो उसमें फर्स्ट पॉइंट क्या है? प्रायोरिटी ऑफ एलिजिबिलिटी. इन दिस द पर्सन who is qualified as well as talented will be selected, and the employee must be selected according to the need of the organization, right? In the first point I have written it, that the priority of eligibility, only the qualified and talented person will be selected, as well as the need of the organization also we must look, right? While selecting the candidate, you must not give attention to a particular person, means you have to look overall all the candidates. The next is simple selection policy. See, there are various types of policy in an organization, such as general and a common policy. So whatever the policy adopted by the organization must be according to the need of the organization. The next is selection by capable individuals. See, whoever is selecting or whoever is sitting in the selection process must be able and an important person of the organization. Means I want to tell you that employee selection policy and process should be easy, so that the both sector candidates will be selected, as well as the capable individuals. The work of selection of employees should be hand over to the able and important people, right? So that generally this work should be the should be done by the manager of the personal management. I want to make you understand that the capable individual must be able and important, and whatever the done is of selection is done by manager only, means of the deserving post person, right? Next is suitable source. While selecting the employee, one should not depend on fully to be selected by a particular source of labor recruitment and all, means the external source was also seen. Or you may I want to tell you that the company must also see or also have a look about both the sources of recruitment, such as internal source and as well as external source, right? Internal source I mean to say that you like promotion, and external source like given ad in the newspaper, and you can also see various types of websites are there on which the public post their pro forma and all, and by that they get selected in the organization. The organization see the employee, and according to the need of the organization they select the candidate. The next is flexible selection method. See,
when the selection of method is flexible, then you can change that method whenever necessary. Means देखिए time जो रहता है, जो time रहता है वो कभी भी stable नहीं रहता, समय हमेशा बदलता रहता है, ठीक है। तो जो selection की methods जो होती है वो भी ऐसी होनी चाहिए कि अगर हमें लगता है, अगर ज़रूरी लगे तो हम उस selection policy को जो है वो change कर सकें। तो selection policy कैसी होनी चाहिए, flexible होनी चाहिए। फ्लेक्सिबिलिटी हर जगह ज़रूरी होती है, अगर आप किसी भी चीज़ को रिजिड नेचर का लेकर चलेंगे वो आगे जाके कहीं ना कहीं टूट ही जाएगा। सो द मेथड ऑफ सिलेक्शन मस्ट ऑल्सो बी फ्लेक्सिबल। एंड अगेन रिमाइंड यू दैट, फिर से मैं आप लोगों को बता देती हूँ, सिलेक्शन के प्रिंसिपल्स पहला था प्रायोरिटी ऑफ एलिजिबिलिटी, जो व्यक्ति केपेबल है उसको प्रायोरिटी दें। सिलेक्शन की पॉलिसी सिंपल होनी चाहिए। फिर है सिलेक्शन बाय कैपेबल इंडिविजुअल, जो व्यक्ति केपेबल है वही सिलेक्शन की प्रोसेस देखे। उसके बाद है सूटेबल सोर्स, दोनों सोर्स यूज़ कीजिए, इंटरनल सोर्स भी यूज़ कीजिए और एक्सटर्नल सोर्स भी यूज़ कीजिए, ऐसा नहीं कि आप सिर्फ इंटरनल सोर्स ही यूज़ करें। उसके बाद है फ्लेक्सिबल सिलेक्शन मेथड। देखिए सिलेक्शन की मेथड ऐसी होनी चाहिए जो फ्लेक्सिबल हो, मतलब आप जब चाहें उसे बदल सकें, चेंज कर सकें। सो आवर नेक्स्ट टॉपिक इज ट्रेनिंग। सो व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय द ट्रेनिंग, और यू कैन ऑल्सो से इट एज ट्रेनिंग इज एन ऑर्गेनाइज प्रोसीजर। ट्रेनिंग इज एन ऑर्गेनाइज प्रोसीजर इन विच पीपल लर्न नॉलेज एंड स्किल फॉर अ डेफिनेट पर्पस इज नोन एज ट्रेनिंग। देखिए ट्रेनिंग एक ऑर्गेनाइज प्रोसीजर होता है, ठीक है, जो पहले से ही प्री डिसाइडेड रहता है, जिसमें लोगों को सिखाया जाता है नॉलेज, अलग अलग तरह का नॉलेज और स्किल्स दिए जाते हैं पोस्ट से रिलेटेड एक किसी विशेष काम के लिए, ठीक है। इसी प्रोसीजर को हम क्या बोलते हैं, ट्रेनिंग, ठीक है। और उसके बाद है नीड इम्पोर्टेंस और एडवांटेजेस ऑफ ट्रेनिंग। फर्स्ट वन इज़ फॉर द डेवलपमेंट ऑफ एम्प्लॉय। सी इफ़ यू वॉन्ट your employee to be get developed, then the training is essential. Training develops personality of employee. It makes the employee suitable for working. दो चीज़ें बताई गई देखिए डेवलपमेंट में, कि ट्रेनिंग जो रहता है, ट्रेनिंग की हेल्प से जो व्यक्ति रहता है उसमें कॉन्फिडेंस की इंक्रीमेंट होती है, साथ ही साथ जो पर्सनैलिटी है, जो पर्सनैलिटी है वो भी इंक्रीज होती है, और साथ ही साथ वो पोस्ट के लिए सूटेबल पर्सन बन जाता है, ठीक है। आप उस व्यक्ति को उस पोस्ट पर बिठा के और काम करवा सकते हैं। तो ये ज़रूरी होता है कि एम्प्लॉय डेवलपमेंट के लिए कि ट्रेनिंग एक एसेंशियल रोल निभाता है। फिर है टू इंक्रीज द एफिशिएंसी ऑफ एम्प्लॉय। मैंने पॉइंट कई बार पढ़ाया है, ट्रेनिंग प्रोवाइड्स स्पेशल एंड न्यू टेक्निक्स ऑफ वर्किंग टू द एम्प्लॉयज, दे इंक्रीज द नॉलेज स्किल्स एज वेल एज द एफिशिएंसी ऑफ प्रोडक्शन विल ऑल्सो इंक्रीजेस। देखिए ट्रेनिंग से व्यक्ति की पर्सनैलिटी ट्रेट्स अच्छे होते हैं, वो काम करना सीख जाता है, तो इससे क्या होगा, जो वर्किंग एफिशिएंसी है, जो काम करने की उसकी क्षमता है वो भी बढ़ जाएगी। द नेक्स्ट इज टू रिड्यूस द एक्सीडेंट। बाय ट्रेनिंग एम्प्लॉयज आर गिवन इंफॉर्मेशन इन वर्क इन मोस्ट एप्रोप्रिएट वे, द टेक्निक्स ऑफ ऑपरेटिंग द मशीन टू एस्केप फ्रॉम एक्सीडेंट्स एंड अदर सिक्योरिटी सिस्टम्स आर ऑल्सो टॉट। इसमें लिखा हुआ है कि टेक्निक जो रहता है वो सिखाई जाती है व्यक्ति को, ठीक है, मशीन्स को कैसे ऑपरेट करेंगे, मशीन ऑपरेटिंग सिस्टम सिखाया जाता है, ठीक है, एक्सीडेंट में आप कैसे एस्केप करेंगे, कैसे बचेंगे, ये भी आपको सिखाया जाता है, और भी जो सिक्योरिटी सिस्टम वगैरह रहते हैं, सिक्योरिटी सिस्टम वगैरह जो रहते हैं वो भी सिखाए जाते हैं। तो इससे क्या होता है, जो एक्सीडेंट्स रहते हैं उसे आप कम कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है टू एनकरेज एंड मोटिवेट एम्प्लॉय। सी टू रेज द मॉरल ऑफ द एम्प्लॉयज और टू मोटिवेट द एम्प्लॉयज, कंपनी प्रोवाइड डिफरेंट फैसिलिटीज सच एज दे गिव एक्स्ट्रा सैलरी एंड फैसिलिटीज ऑफ लोन हाउस एक्सेट्रा वर प्रोवाइडेड टू मोटिवेट द एम्प्लॉयज। देखिए ट्रेनिंग में जब व्यक्ति को आप अच्छे से सिखा देते हैं तो वो व्यक्ति मोटिवेट भी हो जाता है, ठीक है, और उस मोटिवेशन को बरकरार रखने के लिए कंपनी अच्छी सैलरी देती है, फैसिलिटी देती है, ठीक है। मोटिवेशन एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है, कोई भी व्यक्ति मोटिवेट होकर आपकी ऑर्गेनाइजेशन में ज़्यादा अच्छे तरीके से काम करेगा। व्हेन द एम्प्लॉयज गेट मोटिवेटेड ही कैन वर्क इन मोर बेटर वे, राइट। द ट्रेनिंग प्रोवाइड क्लेवरनेस एंड स्किल्स रिलेटेड टू वर्क ऑफ एम्प्लॉयज। देखिए ट्रेनिंग जो रहती है उससे व्यक्ति क्लेवर हो जाता है, ठीक है, मतलब समझदार बन जाता है, और साथ ही साथ जो उसकी स्किल्स हैं वो भी अच्छी हो जाती है। तो इससे क्या होता है, जो एम्प्लॉय रहता है वो काफ़ी मोटिवेट होता है, मीन्स ही हैज़ गेट द कॉन्फिडेंस ऑफ डूइंग द वर्क। उसको कॉन्फिडेंस आ जाता है कि वो किसी काम को बहुत ही अच्छे तरीके से कर सकता है। उसके बाद है टू ब्रिंग स्टेबिलिटी इन एन ऑर्गेनाइजेशन।
See, it is an important task to bring stability. If we provide the training facility to the employees, their personality grooms in work. The interest grows. They get opportunity of promotion and work according to their will. They will not leave the enterprise frequently. This bring stability and flexibility. देखिए, जब आप व्यक्ति को proper training देंगे ना, तो वो motivate होगा. Motivate होने के बाद वो काम अच्छे से करेगा. आप उसको, मैंने अभी बोला था, अगर आप उसको अच्छी salary देंगे, एक security provide करेंगे job में, तो वो उस organization को छोड़ के नहीं जाएगा. और जब employee ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ के नहीं जाएंगे, तभी आपके ऑर्गेनाइजेशन में स्टेबिलिटी आएगी. अदरवाइज आप बार बार एम्प्लॉयज़ को रिक्रूट करते रह जाएंगे और बार बार आपको ट्रेनिंग देनी ही पड़ेगी. तो ट्रेनिंग एक, देखिए, ट्रेनिंग एक ऐसा प्रोसीजर होता है जो एक्सपेंसिव भी होता है. आप बार बार ट्रेनिंग देंगे, आपका टाइम भी खराब होगा, नए नए एम्प्लॉयज़ आएंगे, उनको आपको बार बार काम सिखाना पड़ेगा. तो ज़रूरी होता है कि आप ट्रेनिंग दें, साथ ही साथ स्टेबिलिटी को भी मेंटेन करें. जब आपके यहाँ कोई व्यक्ति काम सीख जाए तो उसे मोटिवेट करें, ठीक है, अच्छी सैलरी दें, फैसिलिटीज़ दें, आप उसको मोटिवेट करेंगे, उसके बाद आपके ऑर्गेनाइजेशन में स्टेबिलिटी डेफिनेटली ही आ जाएगी. सो दिस इज़ द शॉर्ट टॉपिक अबाउट ट्रेनिंग एंड प्रिंसिपल्स ऑफ सिलेक्शन एंड चिल्ड्रंस. इफ़ यू आर हैविंग एनी डाउट्स, देन यू कैन आस्क मी लेटर ऑन माय व्हाट्सएप. थैंक यू.